ऐसी आवाज क्यों करे कस्टमर का एसी? अगर आपको नॉइस की प्रॉब्लम अवॉइड करनी है तो याद रखें कि स्प्लिट और विंडो एसी में स्विंग ब्लेड सही तरीके से खोलें। पहले लॉक निकालो और फिर ब्लेड निकालो। स्प्लिट और विंडो एसी को डिसमेंटल करते हुए ग्रिल का लॉक और स्क्रू ध्यान से निकालें ताकि ग्रिल डैमेज ना हो। विंडो एसी में कंप्रेसर का गौ में हार्ड हो जाता है जिससे हमिंग की नॉइस होती है।